तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा या अल्लाह, हमने तो बारिश मांगी, तूने धूप और तेज़ कर दी। तो अल्लाह ताला ने फरमाया मूसा, ये जो तेरी उम्मत है ना, इसमें एक आदमी है पिछले 40 साल से वो मेरी नाफरमानी कर रहा है और एक दफ़ा भी उसने मुझे याद नहीं किया। जब तक वो इस मजमे में खड़ा है मैं बारिश नहीं करूँ। उसकी नहुसत इतनी बढ़ चुकी है कि तुम सबकी दुआएं रुक चुकी हैं, उसको निकालो फिर बारिश करूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, भाई जो इस किस्म का बंदा है निकल जाओ। उसने यूँ देखा और यूँ देखा, कनखियों से दाएं बाएं जब देखा कोई नहीं निकला तो कहने लगा, अल्लाहुम्मा इन्नी असैतुका 40 सनतन फअमहलतनी। मेरे रब, 40 साल मैं तेरी नाफरमानी करता रहा, तू मुझे छुपाता रहा। अब तौबा करता हूँ, अभी भी छुपा ले, अभी भी छुपा ले, मुझे माफ़ कर दे, मुझे सबके